सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्प पर। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं वीवो T3 अल्ट्रा 5G के फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम सोल्व कैसे करें। अगर आवाज़ बढ़ाना चाहते हो कैसे बढ़ाओगे, इस वीडियो में लाइक करके बताएंगे। देर किए बिना फटाफट फ़ोन की जो सेटिंग होती है इसको ओपन करना। आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होगा। आपको थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल डाउन करना, यहाँ साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना। यहाँ पे 4 प्रकार का वॉल्यूम है, जो भी आपको यहाँ से बढ़ाना चाहते हो, या अलार्म का है या मोबाइल का है, कोई भी वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा सकते हो। उसका नीचे वाला देखने को मिलता है एट्रो वाला, इसको ऑन कर देते हो तो यहाँ पे 150% बढ़ेगा। अगर ये बंद रहेगा तो वॉल्यूम यहाँ पे 100% बढ़ रहा है। जैसे इसको हम ऑन कर देते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे 150% वॉल्यूम का आवाज़ जो बढ़ रहा है। इसके बाद यहाँ से ऊपर वाला जो है, यहाँ से भी आवाज़ कम और बेसी कर सकते हो। अगर हमारी वीडियो आपको यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।